हाय व्यूवर्स, आज मैं आपको केबल को स्टिप करने का जो है ना वो तरीका बताऊंगा कि इनडोर केबल को कैसे स्टिप करते हैं। तो मेरे पास 24 कोर की केबल है। वैसे जो डिफरेंट केबल्स होती हैं उनको डिफरेंट वे से स्टिप किया जाता है। तो ये मेरे पास एक केबल की टाइप है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, 24 की इनडोर की केबल है। तो इस पहले आपने जितनी भी आपको रिक्वायर्ड केबल है वो आपने ले लेनी है, और उसके बाद इसको जो केबल की जो शीट लेयर है या केबल की आउटर जो शीट है उसको आप कट करेंगे नाइफ के साथ, और ऐसे इस तरह खींचेंगे तो ये ऑटोमेटिकली केबल आ जाएगी। ये देखिए नीचे आपको केबल आर स्टैंड मेंबर दिख रहा है, और इसके साथ आपको फाइबर्स भी दिख रहे हैं विद टाइट बफर के साथ। तो सबसे पहले मैं केबल आर्स को काटूंगा। इसको यान्स भी कहते हैं, आर्मेड यान्स। तो इसको मैं यान्स को काटूंगा। एक फाइबर इधर आया हुआ है, इसको साइड में करके। तो इसको काटते हुए आपने ये ख्याल करना है कि कोई भी जो फाइबर है इसके अंदर ना आए, वरना वो भी साथ ही कट जाएगा। मैं इसको कैंची के साथ काटूंगा, लेकिन आपने जब भी इसको काटना है तो ये देखना है कि स्टैंड मेंबर की जगह है, तो आप उसके लिए स्टैंड मेंबर की जो लेंथ है उसके मुताबिक जो केबल आर या यान्स हैं उसको रख के काटेंगे, ताकि आप उसको जॉइंट में या ओडीएफ के अंदर आप इसको एंटर करें तो आप इसको स्टैंड मेंबर को वहाँ पे फिक्स कर सकें। तो ये देखेंगे अभी 24 कोर है। ये अभी फाइबर है, तो ये केबल स्टिप हो गई है। तो अभी मैं इस पे यहाँ पे टेप लगाऊंगा कॉर्नर पे, ताकि ये जो ट्यूब्स हैं ये भी सेव हो जाएं और मूवमेंट कम हो। तो ये आपके अभी ये केबल आपकी जॉइंट के अंदर एंटरी के लिए तैयार है, रेडी है, आप इसको एंटर कर सकते हैं ओडीएफ में। तो मैं अभी आपको इसको जो है टाइट बफर ट्यूब्स जो है ये मैं इसको काटूंगा कोटिंग। तो टाइट बफर जो कोटिंग है इसको मैं उतारूंगा स्टेपर के साथ। इसको टाइट कवर लेयर भी कह सकते हैं आप। ये देखें स्टिप होगी। अभी इसके ऊपर कोटिंग है, अभी ये फाइबर विद कोटिंग है, तो ये हम कोटिंग उतारेंगे तो कोटिंग के नीचे आपको फाइबर मैं दिखाता हूँ। ये कोटिंग के नीचे फाइबर आ गया है, ये कोटिंग उतारी। ये आपको मैं करीब से दिखा रहा हूँ, ये फाइबर आपको दिख रहा है। अभी मैं एक और फाइबर को इसी तरह स्टिप करूँगा, जस्ट आपको दिखाने के लिए। तो पहले हमने ब्लू किया था, अभी हम ऑरेंज करेंगे सेम कलर स्कीम के हिसाब से। तो ये देखें टाइट बफर को उतारा, अभी कोटिंग उतारी और ये फाइबर आ गया। शुक्रिया आपके देखने का, ये काम कंप्लीट हुआ, बहुत शुक्रिया।